हेलो फ्रेंड, एकेजी इलेक्ट्रॉनिक वर्क में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये डीडी फ्री डिश का बॉक्स है, रिपेयरिंग के लिए आया है। इसमें समस्या ये है कि वीडियो तो क्लियर आ रहा है, ये देखिए, लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है। देखिए, हमने केबल भी क्लियर लगा के रखा है, इसमें भी लगाने जब भी नहीं आ रही, इसमें लगाने जब भी नहीं आ रही। और वॉल्यूम आपको दिखा दें, इसका भी फुल है। और टीवी से भी चेक करते हैं, टीवी का भी देख लीजिए, फुल है, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही। तो चलिए रिपेयर करके दिखाते हैं आपको क्या प्रॉब्लम है। खोलते हैं फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, हमने बॉक्स को खोल लिया है, हम आपको दिखा ही देते हैं क्लियर। ये देखिए, आइडियो की पिन इधर लगी है और इधर भी टीवी में लगी है। फिर बाद में आप लोग ये ना सोचे कि वहाँ से लीड निकाल रखी होगी जब जाके वीडियो दिखा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हम आपको जो भी दिखाएंगे रियल दिखाएंगे। चलिए हम इसको पहले साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, हमें प्रॉब्लम का पता चल गया है। ये देखिए, आपको दिखा दें, यहाँ से यहाँ पे एक वायर जोड़ना है, आवाज़ हमारी क्लियर हो जाएगी। यहाँ पे ये जो दो दिख रहे हैं, वहाँ पे। तो चलिए हम यहाँ पे एक जम्पर लगा के फिर आपको दिखाते हैं कहाँ पे हमने जम्पर लगाया है। तो देखिए दोस्तों, हमने जम्पर लगा लिया है, आपको दिखा दें। ये देखिए, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ से आपको जम्पर करना है। और जब आपको जम्पर लगाना है तो आपको ये वाली जो नीचे से पत्ती इधर लगी रहती है, उसको कट करके फिर आपको यहाँ पे जम्पर देना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसे ऑन करके देखते हैं। देखते हैं आवाज़ आती है या नहीं। आवाज़ आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सर्विसेस अथॉरिटीలో కొంతమంది ప్యానల్ అడ్వకేట్స్ గా ఫస్ట్ క్వశ్చన్ పోక్సో యాక్ట్ కింద కేసు రిజిస్టర్ చేయాలని అంటే మైనరా మేజరా तो ऐसे ही आप लोग भी रिपेयर कर सकते हैं। చెప్పాను మైనర్ కన్సర్ట్ ఇస్ నో కన్సర్ట్ సో तो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।